एक बार दुबई की क्राउन प्रिंस शेख हमदान कहीं जाने के लिए जब अपनी कार लेने गए तो उन्होंने देखा कि उनकी 2.5 करोड़ की मर्सिडीज़ कार पर एक चिड़िया के जोड़े ने घोंसला बना लिया है और उस घोंसले में उनका अंडा भी है। यह देखकर क्राउन प्रिंस शेख ने अपनी 2.5 करोड़ की मर्सिडीज़ कार चलानी छोड़ दी और कार को लाल पट्टी से घेर कर सभी को कार चलाने से मना कर दिया और उन्होंने कैमरा भी लगवा दिया ताकि चिड़िया के अंडे से बाहर आने तक के पूरे मूवमेंट को देख सकें। यार, क्राउन प्रिंस की इस दरिया दिली के लिए एक लाइक तो बनता है। और अगर आप क्राउन प्रिंस की इस दरिया दिली कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं।